Good morning everyone, dear students. My name is Dr. Ujjwal Mainal and today we will be covering another topic of the chapter Body Fluids and Circulation. In this chapter we are mainly dealing with the human circulatory system, which consists mainly of three parts. We have studied that heart, blood vessels and blood. We have studied about the structure of the heart, the conducting pathways, cardiac cycle, ECG and disorders and so on. We will be studying in the future classes. And we had and the next part, that is blood vessels, we have studied about that. And then comes the third part, that is the blood. About blood, we have started with the plasma part. Blood, you as you all know, consists of two parts, plasma and formed elements. Plasma we have covered and formed elements will be starting today. Formed elements made up of three parts, RBCs, WBCs and platelets. You can see in this animation how red blood cells, they are traveling in the blood vessels. So we will be studying about these cells, red blood cells, or better called as red blood corpuscles. Before that, let us first understand what are formed elements. They are the cellular elements formed in the blood. The plasma forms the fluid part and the cellular parts are formed by three components: red blood cells, white blood cells and platelets. Red blood cells, they are maximum number, followed by platelets and then white blood cells. Today we will be studying red blood corpuscles. They are better called as corpuscles. Why they are called as corpuscles? Because they do not have typical features of a cell, because they do not have many cell organelles, as we will see in this coming video. Talking about the count, total, what is the total blood count of RBCs in adult? It is 5 to 5.5 million RBCs per millimeter cube of blood, and thus making it the most abundant cell in the body. So RBCs, it sabse jyada paya jata hai blood mein. And talking about the size, diameter is 7.5 micron to approximately about 7 to 7.5 micron, and thickness is 2 micrometer. It is biconcave in shape, and if you see from the front top view, it is dish shape and a depression in the center. This depression is due to the biconcave nature of the RBCs, because they have to create space for hemoglobin. They lose all the nucleus, they sacrifice everything, hai na, sab kuch sacrifice kar dete hain kiske liye, hemoglobin ke chakkar mein, hai na, hemoglobin ko paane ke liye sab kuch sacrifice kar dete, even the nucleus, mitochondria, Golgi body, lysosomes, ribosomes, everything, protein synthesis ka koi bhi mechanism isme nahi present hai, theek hai, kyunki isme nucleus hi nahi hai. So there will no transcription, no translation. So, okay, coming back to the shape, what is ye the do diagram dekh rahe honge camel aur llama ke bare mein, hai na, they have oval, hai na, exceptions hai, they oval with mammals mein, they are biconcave and nucleated, usme nucleus present hota hai. You can इसका देख सकते हैं, इसका ओवल शेप का, दीज आर द ओवल शेप्ड आरबीसीज, ह्यूमन के अंदर बाइकॉनकेव और डिस्क शेप का होता है. कलर की बात करें तो सब लोग जानते हैं ब्लड का कलर, आरबीसीज का कलर रेड क्यों होता है, बिकॉज ऑफ हीमोग्लोबिन पिगमेंट. कंसिस्ट 280 मिलियन मॉलिक्यूल्स ऑफ हीमोग्लोबिन, 280 मिलियंस याद रखिएगा. एंड ये सब हीमोग्लोबिन का क्या फंक्शन है, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है. एंड ड्यू टू दिस हीमोग्लोबिन, इट फॉर्म्स 33% ऑफ द सेल वेट. रेस्पिरेशन की बात करें तो इसके पास माइटोकॉन्ड्रिया है ही नहीं, तो देयर विल बी नो फॉर्मेशन ऑफ ग्रेटर नंबर ऑफ एटीपीज. इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ ग्लाइकोलाइसिस होगा, इसके अंदर सिर्फ साइटोसोल के अंदर ग्लाइकोलाइसिस होगा, जिससे कि सिर्फ दो एटीपी फॉर्म होगा. दस इसमें सिर्फ एनएरोबिक रेस्पिरेशन होगा, याद रखिएगा. क्वेश्चन आ जाता है एमसीक्यूज में, है ना, आरबीसीज के अंदर किस टाइप का रेस्पिरेशन प्रेजेंट है, तो क्या बोलेंगे,
anaerobic respiration. Anaerobic respiration is present in red blood corpuscles. अब इसकी बात करें फ्लेक्सिबिलिटी एंड इलास्टिसिटी, इसके पास बहुत ज़्यादा होता है रेड ब्लड सेल्स से, बिकॉज दे स्क्वीज थ्रू द कैपिलरीज. कैपिलरीज का साइज इनके डायमीटर से भी बहुत कम होता है, किसी किसी कैपिलरीज का तो इवन 2 माइक्रोमीटर तक भी हो सकता है. तो बिकॉज ऑफ द लेस डायमीटर ऑफ द कैपिलरीज दे हैव टू स्क्वीज थ्रू देम. तो इसको स्क्वीज करने के लिए क्या क्या इनके पास प्रॉपर्टीज आ जाती हैं, जैसे कि इनके पास जो मेम्ब्रेन होता है इसको क्या बोलते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन को डोनन्स मेम्ब्रेन. Donnan's membrane is very flexible and it is highly strong. Flexible भी है, strong भी है. So thus they are able to squeeze through अंदर है. जैसे कि कोई गुफा है तो गुफा के अंदर जा रहे हैं तो उसके अंदर हमें squeeze करके जाना होता है. तो similarly red blood cells को भी red squeeze करते हुए अपने रास्ता बनाना होता है. एंड इनके फ्लेक्सिबिलिटी में एक और एंडोस्केलेटल इसके अंदर जो प्रेजेंट होता है उसको क्रोमैटिन बोलते हैं, वो भी हेल्प करता है. दे आर फॉर्म्ड ऑफ द स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स फैट्स एंड कोलेस्ट्रॉल. ये एक नेटवर्क बना देता है जिसको क्या बोलते हैं, क्रोमैटिन. याद रखिएगा दिस, ये दो टर्म्स क्रोमैटिन एंड डोनन्स मेम्ब्रेन. ठीक है, इन दिस डायग्राम यू कैन सी हाउ ब्यूटिफुली इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का के थ्रू ये डायग्राम यू कैन सी. ये कैपिलरी का जो होल दिख रहा है जिसके थ्रू ये स्क्वीज कर रहा है आरबीसी. सो दे स्क्वीज थ्रू द ऑल, ये जैसे रास्ता है गुफा वाला रास्ता, देखिए कैसे स्क्वीज करते हुए आरबीसी जा रहा है. देन कमिंग टू फ्यू अदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, जैसे कि ब्लड ग्रुप जो हमारा होता है बॉडी का, ना ब्लड ग्रुप ए बी पॉजिटिव, जो ए बी नेगेटिव, ये वो जो भी सब कुछ होता है, ये भी किसके कारण होता है, एंटीजेंस. ड्यू टू एंटीजेंस दे आर प्रेजेंट ऑन द सेल मेम्ब्रेन ऑफ द आरबीसीज, और ये एंटीजन दे आर ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड्स इन स्ट्रक्चर. इसके अलावा कार्बोनिक आयन एनहाइड्रेज भी प्रेजेंट होता है जो हेल्प करता है इसके ट्रांसपोर्टेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, बिकॉज इट द प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ आरबीसी इज परमिएबल टू क्लोराइड एंड बाइकार्बोनेट आयन्स. इफ यू टॉक अबाउट ए सिंगल आरबीसीज, अगर उसकी कलर की बात करें तो पेल येलो होता है, ग्रुप ऑफ आरबीसीज रेड कलर का होता है. तो एंटीजेंस के बारे याद रखिएगा, ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड के स्ट्रक्चर का बना होता है, दे आर ऑल प्रेजेंट ऑन द सेल मेम्ब्रेन ऑफ आरबीसी. फ्यू फैक्ट्स अबाउट आरबीसी जान लीजिए, पहले एग्जाम में आते थे, जैसे कि मैमल्स दे हैव द स्मॉलेस्ट आरबीसीज. इफ यू टॉक अबाउट द इंटायर एनिमल किंगडम, सारे फाइला है ना, फाइलम, तो सब जो कॉर्डेटा ग्रुप में हम लोग जो क्लास आता है मैमेलिया, सबसे दे हैव द स्मॉलेस्ट आरबीसीज. इस और अगर मैमल्स की बात करें सबसे स्मॉलेस्ट मस्क डियर में होता है. देखिए दिस इज द पिक्चर ऑफ मस्क डियर. मस्क डियर से दे हैव द स्मॉलेस्ट आरबीसी, अगर एग्जाम में आ गए तो याद रखिएगा, मस्ट डियर हैव द स्मॉलेस्ट आरबीसी. 2.5 माइक्रोमीटर का डायमीटर होता है, जनरली हमारा कितना है 7 माइक्रोमीटर, तो मस्ट डियर का क्या है 2.5 माइक्रोमीटर, और इससे ज़्यादा लार्जेस्ट साइज किसका है, एलिफेंट्स का 9 to 11 माइक्रोमीटर. और एम्फीबियंस सब दे हैव द लार्जेस्ट आरबीसी, हम मैमल्स की अगर बात नहीं करें तो इसमें एम्फ्यूमा का सबसे लार्जेस्ट होता है 75 to 80 माइक्रोमीटर का, याद दे हैव लार्जेस्ट. और रिचेस्ट आरबीसीज है ना, रिचेस्ट इन द टर्म्स की इसके सबसे ज़्यादा दे हैव द ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटीज है ना, सबसे और तो सबसे ज़्यादा इनमें मैक्सिमम नंबर ऑफ आरबीसीज होगा पर यूनिट ब्लड. तो जब आरबीसीज इनके पास ज़्यादा, बिकॉज दे नीड मोर एनर्जी फॉर फ्लाइंग, तो इसीलिए इनके पास आरबीसीज ज़्यादा प्रेजेंट होता है, तो इनको ऑक्सीजन ज़्यादा कैरी करना होता है अपने ब्लड में. Erythropoiesis. What is erythropoiesis? The process of formation of RBCs is called erythropoiesis. क्योंकि erythrocyte another term है RBCs का, RBCs को erythrocyte भी बोला जाता है. ठीक है, इसीलिए इनको इनके formation को process को क्या बोलेंगे, erythropoiesis. अच्छा, और site जान लीजिए erythropoiesis कहाँ कहाँ होता है. अगर if you talk about the intrauterine life, वूम के अंदर में जब बेबी बन रहा है अंदर, तब क्या होता है, एम्ब्रियो जब होता है अप टू 8 वीक्स इट इज़ फॉर्म बाय द योक सैक फीटस है ना, यानी 8 वीक से ज़्यादा. आप लोग को पता है ना एम्ब्रियो किसको बोलते हैं, 8 वीक्स, अप टू 8 वीक्स एम्ब्रियो टर्म दिया जाता है, उसके बाद जनरली फीटस बोला जाता है,
और फिर जब जन्म हो जाए, बर्थ हो जाता है, तो बेबी बोला जाता है। ठीक है, तो अप टू 8 वीक्स योक सैक बनाता है, फीटस, लिवर एंड स्प्लीन, और चाइल्ड अप टू 5 ईयर्स में बोन मैरो ऑफ ऑल द बोन्स, पूरे बॉडी के सारे बोन्स में बनाता है। और एडल्ट जब बन जाता है, एडल्ट हो जाता है, तो उसके अंदर रेड बोन मैरो बनाते हैं ऑफ लॉन्ग बोन्स, स्पेशली लॉन्ग बोन्स के रेड बोन मैरो बनाते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा। फ्यू फैक्टर्स जो हमारे इंपॉर्टेंट है एरिथ्रोपोइसिस में, ये क्या है, ग्लोबिन, है ना, एमिनो एसिड्स तो जरूरी है ही, एरिथ्रोपोइटिन हार्मोन एक होता है जो किडनी रिलीज करता है, आयरन, विटामिन B12, फॉलिक एसिड, इसीलिए हमारे डाइट में आयरन, विटामिन B12, ये सब, फॉलिक एसिड, ये सब रिच डाइट खाना चाहिए। अच्छा, अगर बात की इसका प्रोसेस की एरिथ्रोपोइसिस में, सबसे पहले हेमेटोपोएटिक एक स्टेम सेल होता है जिससे कि ये बनता है, जब ये एम्ब्रियो फॉर्मेशन हो रहा है, अगर एडल्ट में हो रहा है तो बोन मैरो में बनेगा, तो स्टेम सेल्स बोन मैरो में प्रेजेंट होते हैं और दे ट्रांसफॉर्म इनटू प्रो एरिथ्रोब्लास्ट, देन टू एरिथ्रोब्लास्ट। एरिथ्रोब्लास्ट जब बन जाते हैं तो उसी समय हीमोग्लोबिन का सिंथेसिस स्टार्ट हो जाता है, धीरे धीरे हीमोग्लोबिन बनने लगता है। तो जैसे जैसे हीमोग्लोबिन बनेगा, तो हीमोग्लोबिन के लिए ही तो सब सैक्रिफाइस करना है, बताया था ना मैंने, तो इट स्टार्ट्स लूजिंग न्यूक्लियस, न्यूक्लियस को लूज कर देता है, और तो धीरे धीरे सब क्यों थोड़े थोड़े ऑर्गेनल्स को भी लूज करने लगता है, तब फिर उसको क्या टर्म दिया जाता है, एरिथ्रोब्लास्ट क्या बन गया, रेटिकुलोसाइट। तो इसको क्या बोला जाता है, रेटिकुलोसाइट। रेटिकुलोसाइट जनरली इट स्पेंड्स 3 डेज इन द बोन मैरो एंड देन 1 डे इन द ब्लड। सो सर्कुलेटिंग RBCs में 1% क्या होते हैं, रेटिकुलोसाइट्स होते हैं, देन दे मैच्योर इनटू एरिथ्रोसाइट। सो एज एंड व्हेन दे आर मैच्योरिंग दे लूज ऑल द ऑर्गेनेल्स। तो एरिथ्रोसाइट जब बन गया तो जितने भी ऑर्गेनेल्स थे सब कुछ चला गया, है ना, न्यूक्लियस चला गया, माइटोकॉन्ड्रिया चला गया, गॉल्गी बॉडी चला गया, इसके बाद सेंट्रियोल चला गया, माइटोकॉन्ड्रिया चला गया, राइबोसोम्स चला गया। तो ये इसके बना, तो कुछ स्ट्रक्चरल प्रोटीन इनमें प्रेजेंट होते हैं, इसको स्ट्रोमेटिन बोलते हैं। देन और इसके अलावा सारा चीज में क्या बढ़ जाएगा, हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स, 280 मिलियन मॉलिक्यूल्स ऑफ हीमोग्लोबिन, याद रखना, एरिथ्रोसाइट्स में प्रेजेंट होते हैं। एंड देन द एरिथ्रोसाइट 120 डेज अपना लाइफ स्पेंड करता है ब्लड में, एंड देन इट डाइज। इसके ब्रेकडाउन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, है ना, तो वीडियो को देखते रहिए, जुड़े रहिए, हम वी विल स्टडी अबाउट हाउ RBCs ब्रेक डाउन, इट इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। कमिंग टू द स्ट्रक्चर ऑफ द हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन क्या है, इट इज़ ए कॉन्जुगेटेड प्रोटीन, एक क्वाटर्नरी स्ट्रक्चर है, टेट्रामर है, 4 पॉलीपेप्टाइड्स का बना हुआ है। इसके अंदर 2 पार्ट है, एक तो प्रोटीन पार्ट है, एक नॉन प्रोटीन पार्ट है। तो प्रोटीन पार्ट जो प्रेजेंट है वो पॉलीपेप्टाइड, पॉलीपेप्टाइड क्या है, ग्रुप ऑफ एमिनो एसिड्स, चेन ऑफ एमिनो एसिड में उसको क्या बोलते हैं, पॉलीपेप्टाइड। तो 4 पॉलीपेप्टाइड का चेन है, 2 अल्फा और 2 बीटा, α1 α2 β1 β2, ठीक है, तो 4 पॉलीपेप्टाइड चेन है। इस अगर इस डायग्राम की बात करें तो देखिए बीटा वन और बीटा टू यहाँ पे है, और α1 और α2, ये इस तरह से मोरे मोरे जो स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, दे रिप्रेजेंट द 4 पॉलीपेप्टाइड चेन्स। तो ये प्रोटीन पार्ट हो गया, इसको क्या बोलेंगे, ग्लोबिन, और नाम क्या है, हीमोग्लोबिन। तो ग्लोबिन तो हो गया, फिर हीम पार्ट क्या है, इसके अंदर ये जो ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर दिख रहा है और ये इसके अंदर ग्रीन डॉट है, तो ये जो बाहर वाला ये जो रिंग लाइक स्ट्रक्चर है उसको पॉर्फायरिंग रिंग बोलते हैं, और ये ग्रीन डॉट रिप्रेजेंट कर रहा है आयरन को। और इसको मैग्नीफाई करके देखिएगा, इसका स्ट्रक्चर की बात करें, केमिकल स्ट्रक्चर की, तो ये पॉर्फायरिंग रिंग, देखिए ये रिंग लाइक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है ये, दिस इज कॉल्ड एज पॉर्फायरिन रिंग। और इसके अंदर देखिए नाइट्रोजन से बॉन्ड बना के रखा हुआ ये फेरिक आयरन, आयरन, तो ये आयरन प्रेजेंट होगा। तो 4 हीम ग्रुप होंगे और 4 पॉलीपेप्टाइड, ये दिख रहा है ना, 1 2 3 4, 4 हीम ग्रुप हो गया और 4 पॉलीपेप्टाइड चेन हो गया। और हीम ग्रुप के अंदर क्या प्रेजेंट है, सेंटर में आयरन है और सराउंडिंग पॉर्फायरिन रिंग। तो ये स्ट्रक्चर हीमोग्लोबिन का आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। एक और डायग्राम है, और ये इसमें रिटन भी मैटर में कर दिया हूँ, ये देखिए दिस इज द हीमोग्लोबिन
सॉरी हीम ग्रुप, ये हीम ग्रुप है और ये हीम ग्रुप है और ये रहा हीम ग्रुप, तो चार हीम ग्रुप है और चार पॉलीपेप्टाइड चेन है। हीम ग्रुप के अंदर क्या है, आयरन और पॉरफायरिंग, तो यही आयरन पॉरफायरिंग कॉम्प्लेक्स दे बाइंड टू ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स, ऑक्सीजन के साथ यही बाइंड करते हैं, दस मेकिंग हीमोग्लोबिन द कैरियर ऑफ ऑक्सीजन। सो जो हम लोग बोलते हैं ना ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है, तो ब्लड के ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, ये आयरन पॉरफायरिन का कॉम्प्लेक्स हीम ग्रुप। हीम ग्रुप इज रिस्पॉन्सिबल फॉर अटैचमेंट टू द ऑक्सीजन, याद रखिएगा। तो जैसे कि चार एरिया है तो चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल अटैच हो सकता है, तो वन मॉलिक्यूल ऑफ हीमोग्लोबिन कैरीज फोर मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन, ये एग्जाम में आता है याद रखिएगा, नीट में ये आ सकता है, ठीक है, इवन इन अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दिस क्वेश्चन कैन कम। वन मॉलिक्यूल ऑफ हीमोग्लोबिन कैरीज फोर मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन अगर हीमोग्लोबिन से कंबाइन कर गया तो उसको क्या बोलते हैं, प्रोसेस को क्या बोलते हैं, ऑक्सीजनेशन ऑफ ब्लड। हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से कंबाइन करके क्या बनाता है, प्रोडक्ट, एक अनस्टेबल प्रोडक्ट बनाता है जिसको बोलते हैं ऑक्सी हीमोग्लोबिन। अगर ऑक्सीजन, अगर हीमोग्लोबिन कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कंबाइन करता है तो उसको क्या बोलते हैं, कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन, इट इज ऑल्सो एन अनस्टेबल कंपाउंड। सो इसी के कारण, अनस्टेबिलिटी के कारण देर इज एक्सचेंज ऑफ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड इन द ब्लड एज वी हैव स्टडीड इन द रेस्पिरेटरी चैप्टर सिस्टम, आप लोगों ने पढ़ा होगा, ठीक है। अगर एक फैक्ट और याद करिए, देख लीजिए कि अगर हीमोग्लोबिन ओजोन के साथ कंबाइन कर जाएगा तो क्या फॉर्म करता है, एक स्टेबल कंपाउंड फॉर्म करता है, कंप्लीटली ऑक्सीडाइज हो जाता है, इट फॉर्म्स मेथमोग्लोबिन, इस प्रोडक्ट को क्या बोलते हैं, मेथमोग्लोबिन। कुछ फैक्ट्स और कुछ नॉर्मल लेवल्स हीमोग्लोबिन का याद कर लीजिए, क्या होता है 13 से 15 ग्राम्स पर 100 ml ऑफ ब्लड। आप लोगों ने ब्लड टेस्ट कभी कराया ही होगा सैंपल, या फिर कोई रिलेटिव्स किसी ने कराया होगा तो जानते होंगे क्या लेवल होता है हीमोग्लोबिन का, नॉर्मल लेवल 13 से 15 ग्राम पर डेसीलीटर, 100 ml ऑफ क्या बोलते हैं, डेसीलीटर भी बोला जाता है, तो 13 से 15 ग्राम्स पर डेसीलीटर। इफ यू टॉक अबाउट मेल्स, मेल्स में कुछ ज़्यादा होते हैं ना, 13 से इट कैन बी इवन अप टू 17 ग्राम्स, एंड इन फीमेल्स स्लाइटली इट इज़ लेस, अप्रॉक्सीमेटली अराउंड 11 टू 14 ग्राम्स पर 100 ml ऑफ ब्लड। एक डाटा याद रखिएगा, 1 ग्राम ऑफ हीमोग्लोबिन कैरीज 1.34 ml ऑफ ब्लड, यानी कि अगर 15 ग्राम कैरी कितना करेगा, 1 ग्राम 1.34 है, तो 15 ग्राम मल्टीप्लाई करेंगे 15 इंटू 1.34, तो इट विल कम अराउंड 20.1, तो अप्रॉक्सीमेटली 20 मिली लीटर ऑफ ऑक्सीजन। सो ये याद रखना है, 100 ml ऑफ ब्लड कैरीज अप्रॉक्सीमेटली 20 ml ऑफ ऑक्सीजन, ये MCQ में आ सकता है, नॉट इवन जस्ट इन नीट बट ऑल्सो इन अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी आ सकता है। 100 ml ऑफ ब्लड कैरीज 20 ml ऑफ ऑक्सीजन, और एक याद रखिएगा, 1 मॉलिक्यूल ऑफ हीमोग्लोबिन कैरीज 4 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन। देन कमिंग टू द ब्रेकडाउन ऑफ RBCs, RBCs सभी लोग को पता है लाइफ स्पैन कितना होता है, 120 डेज। इस प्रोसेस ऑफ ब्रेकडाउन को क्या बोलते हैं, इरिथ्रोक्लेसिया। कहाँ ब्रेकडाउन होता है बताइए, जूनियर क्लासेस में आप लोगों ने पढ़ा होगा, स्प्लीन, स्प्लीन इज द ग्रेवयार्ड ऑफ RBCs, इसको स्प्लीन बोला जाता है, इसके अंदर मैक्रोफेजेस प्रेजेंट होते हैं जिसको रेटिकुलर सेल्स बोलते हैं स्प्लीन के अंदर, और इवन RBCs का डेथ लीवर में भी हो सकता है, मैक्रोफेजेस कपर सेल्स भी दे कैन डिस्ट्रॉय RBCs, ओके। तो इसका कैसे डिस्ट्रक्शन होगा, मोस्ट हीमोग्लोबिन जो प्रेजेंट होता है, हीम पार्ट होता है और इसके अंदर ग्लोबिन होता है, तो ग्लोबिन फर्स्ट ऑफ ऑल देख लीजिए, ग्लोबिन तो अमाइनो एसिड्स का बना हुआ है, चेन है पॉलीपेप्टाइड का, तो वो ब्रेकडाउन हो जाता है, अमाइनो एसिड्स में बन जाता है, फिर ये अमाइनो एसिड्स रीयूटिलाइज हो जाता है, बोन मैरो में चला जाता है, फिर उससे वापस से RBCs हम लोग बना सकते हैं। फिर हीम क्या होता है, हीम पार्ट जो आयरन का जो पार्ट होता है वो यूटिलाइज हो जाता है आयरन में, ट्रांसफेरिन प्रोटीन इसको ट्रांसपोर्ट करता है और बोन मैरो में ले जाता है, दे कैन ऑल्सो बी फर्दर यूटिलाइज फॉर फॉर्मेशन ऑफ RBCs बाय द प्रोसेस ऑफ इरिथ्रोपोएसिस।
तो बचा क्या? पॉरफायरिन, मोस्टली पॉरफायरिन जो है वो वेस्ट हो गया, तो वो इट विल बी कन्वर्टेड इनटू बिलीरुबिन, देन टू बिलीरुबिन इन द स्प्लीन, देन द ब्लीन इज ट्रांस द बिलीरुबिन इज ट्रांसपोर्टेड टू द लिवर, लिवर में देन इट इज स्टोर्ड इन द गॉल ब्लैडर। गॉल ब्लैडर पता है ना आप लोग, पढ़ा होगा डाइजेस्टिव सिस्टम में बिलीरुबिन स्टोर करता है। तो इट इज मेनली ब्रेक डाउन प्रोडक्ट ऑफ हीमोग्लोबिन। तो हीम से बिलीरुबिन बना, फिर बिलीरुबिन बना, फिर बिलीरुबिन लिवर में आया, फिर लिवर उसको कॉन्जुगेट कर देता है, फॉर्म कर देता है बिलीरुबिन डाइग्लुकोरोनाइड। फिर बिलीरुबिन डाइग्लुकोरोनाइड ये इंटेस्टाइन में चला जाता है, और इंटेस्टाइन में बैक्टीरिया प्रेजेंट है, हम पता होगा ना यूजफुल बैक्टीरिया, दे आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। तो अच्छा एक डाट पता होना चाहिए, बैक्टीरिया अप्रॉक्सीमेटली कितने हमारे बॉडी में 100 ट्रिलियन सेल्स है, बैक्टीरिया भी अप्रॉक्सीमेटली उतने ही 100 ट्रिलियन सेल्स तो बॉडीज के इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होते हैं, एंड ऑल्सो इन अदर एरियाज ऑफ द बॉडी। तो बैक्टीरिया क्या करता है, अपने बैक्टीरियल एंजाइम से बिलीरुबिन डाइग्लुकोनाइड का ये ब्रेक डाउन हो जाता है किंतु स्टर्कोबिलिनोजेन, है ना, स्टर्कोबिलिनोजेन इनएक्टिव फॉर्म है, फिर वो स्टर्कोबिलिन में कन्वर्ट होगा। ओजेन, ओजेन वर्ड कल हमने बताया है ना, ओजेन, तो ओजेन वर्ड इनएक्टिव, एक्टिव है, फिर स्टर्कोबिलिन में कन्वर्ट हो गया, देन इट इज रिलीज इन टू द फीसेस। तो ये फीसेस को, ये स्टर्कोबिलिन ब्राउन कलर का होता है, इसीलिए फीसेस का कलर ब्राउन होता है, ठीक है। एंड बिलीरुबिन ग्लूकोनाइड डाइग्लूकोनाइड बिलीरुबिन ये किस में, यूरोबिलिनोजेन में भी कन्वर्ट होता है, किडनी में ट्रांसपोर्ट होता है, वहाँ पे भी ट्यूब्यूल्स में बैक्टीरिया इसको डिकम्पोज कर देता है यूरोबिलिनोजेन में, देन इट इज कन्वर्टेड इन टू यूरोबिलिन एंड यूरोक्रोम विच गिव्स द येल्लो कलर टू द यूरिन। तो यूरिन का येल्लो कलर और फीसिस का ब्राउन कलर दे आर बिकॉज ऑफ द ब्रेक डाउन प्रोडक्ट ऑफ बिलीरुबिन, ठीक है। बिलीरुबिन स्टर्कोबिलोजेन में कन्वर्ट हुआ और यूरोबिलिनोजेन में कन्वर्ट हुआ, ठीक है। स्टर्कोबिलोजेन फिर स्टर्कोबिलिन में और फिर फीसेस बना दिया, यूरोबिलिनोजेन यूरोबिलिन और यूरोक्रोम में कन्वर्ट करके यूरिन से एक्सक्रीट कर दिया गया। तो दिस इज ऑल प्रोसेस अबाउट द ब्रेकडाउन ऑफ आरबीसीज, जैसे कि जैसे हीम, ठीक है, याद रखिएगा हीमोग्लोबिन है, ग्लोबिन तो यूटिलाइज हो गया, आयरन भी रीयूटिलाइज हो गया, और फायरिंग जो पार्ट बचा इसका ब्रेकडाउन हुआ बिलीरुबिन में, देन बिलीरुबिन में, बिलीरुबिन फिर लिवर में गया, वहाँ कॉन्जुगेट किया तो बिलीरुबिन डाइग्लुकोरोनाइड बनाया, फिर वहाँ से इंटेस्टाइन में गया तो बैक्टीरिया उसको बैक्टीरियल एंजाइम से डिग्रेड हो गया, तो स्टर्कोबिलिनोजेन बनाया, फिर यूरोबिलिनोजेन बनाया, फिर फीसेस से एक्सक्रीट हो गया। बिलीरुबिन डाइग्लुकोरोनाइड से यूरोबिलिनोजेन बना, किडनी में गया वहाँ पे, फिर वहाँ पे बैक्टीरियल एंजाइम से यूरोबिलिनिन में कन्वर्ट हो गया, फिर और ये इट गिव्स द येलो कलर टू द यूरिन। तो ये याद रखिएगा, कलर प्रोवाइड करता है यूरोबिलिनोजेन। हमने पढ़ा था प्लाज्मा को भी येलो कलर देता है, क्योंकि ये यहाँ से भी यूरोबिलिनोजेन रिसिक्रीट हो जाता है ना, यहाँ जो बिलीरुबिन कन्वर्ट हुआ यहाँ से यूरोबिलिनोजेन सिक्रीट हो जाता है, और पोर्टल वेन सिस्टम के थ्रू वापस से वो लिवर में भी एंट्रोपैटिक सर्कुलेशन से ब्लड में वो चला जाता है। तो ब्लड सर्कुलेट करते रहता, ब्लड में सर्कुलेट कर रहा है ना, कभी इंटेस्टाइन में जा रहा है, कभी किडनी में जा रहा है, कभी पोर्टल सिस्टम में जा रहा है, तो इसलिए यूरोबिलिनोजेन प्रेजेंट होता है विच गिव्स द येल्लो कलर ऑफ द प्लाज्मा। तो ये याद रखना है, 120 डेज का लाइफ स्पैन होता है। क्यों लाइफ स्पैन होता है, क्योंकि आरबीसीज को स्क्वीज थ्रू करके जाना होता है, तो ऐसे ऐसे कहीं भी आप अगर केव के अंदर जाएंगे, गुफा के अंदर कहीं से भी बार बार कंटिन्यूसली जा रहे हैं तो छिल जाएगा बॉडी, अगर तो उसी तरह आरबीसीज का सरफेस भी छिल जाता है स्लोली स्लोली, एज एंड वेन जब वो प्रोग्रेस करता है एक 120 डेज तक के लिए जिंदा रह पाता है, फिर फाइनली रेटिकुलर कैपिलरीज जो बहुत थिन होते हैं वहाँ पे उनका डेथ हो जाता है, मैक्रोफेजेस उनको खा जाते हैं। तो दिस इज द फेट ऑफ आरबीसीज। तो ये लाइफ स्पैन याद रखिएगा 120 डेज, प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इरिथ्रोप्लेसिया। इसके अलावा स्प्लीन तो ग्रेवयार्ड तो है, बट इट इज ऑल्सो द ब्लड बैंक, याद रखिएगा ब्लड बैंक, यानी क्यों इसको ब्लड बैंक बोलते हैं, ब्लड में, ब्लड बैंक में क्या, बैंक का क्या काम है, कोई स्टोर करना है ना, मनी स्टोर करना बैंक में, तो यहाँ ब्लड बैंक है तो ब्लड स्टोर किया जाता है ब्लड बैंक। आर्टिफिशियल बैंक्स भी प्रेजेंट होते हैं ना, दिस इज वी आर टॉकिंग अबाउट नेचुरल ब्लड बैंक, है ना। तो नेचुरल ब्लड बैंक में क्या प्रेजेंट होता है, जो भी ब्लड प्रेजेंट होता है ये इम्पॉर्टेंट है हमारे बॉडी के लिए, ठीक है। जब भी रिक्वायरमेंट होता है एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड, तो ब्लड प्रोवाइड कर दिया जा रहा है थ्रू आउट द बॉडी।
फिर एक जैसे एक्सीडेंट वगैरह कभी हुआ है ना, अगर स्प्लेनिक रप्चर हो गया, रिब्स टूट गया, रिब मान लीजिए स्प्लीन के अंदर छेद कर दिया, स्प्लीन फट गया, स्प्लेनिक रप्चर हो गया, तो पूरा ब्लड लॉस हो जाएगा है ना, जो ब्लड लॉस के कारण सडन डेथ भी हो सकता है। तो ये कंडीशन याद रखिएगा। ओके, दिस इज नेक्स्ट, कमिंग टू द नेक्स्ट अबाउट द डिसऑर्डर्स ऑफ RBCs। फर्स्ट वी विल सी द डिसऑर्डर्स रिलेटेड टू देयर साइज, शेप एंड नंबर। तो चेंज इन साइज ऑफ द RBCs को क्या बोलते हैं, एन आइसोसाइटोसिस। क्या रखेगा, एन आइसोसाइटोसिस। अगर साइज लार्ज हो गया तो क्या बोलेंगे, माइक्रोसाइट्स, छोटा हो गया तो माइक्रोसाइट्स। माइक्रोसाइट्स भी इमेच्योर होते हैं, इट इज मेनली ड्यू टू डिफिशियंसी ऑफ विटामिन B12, और इसमें हीमोग्लोबिन का अमाउंट सेम होता है। माइक्रोसाइट्स दे आर ऑल्सो इमेच्योर, ये क्या होगा, डिफिशियंसी ऑफ आयरन। हमने पढ़ा है ना एरिथ्रोपोइसिस में आयरन चाहिए होता है, फॉलिक एसिड चाहिए होता है, विटामिन B12। तो ये सब अगर डिफिशियंसी हो गया आयरन का तो माइक्रोसाइट हो गया, विटामिन B12 का डिफिशियंसी हो गया तो माइक्रोसाइट्स हो गया। और माइक्रोसाइट्स में याद रखिएगा हीमोग्लोबिन लेस होता है, लेस इन अमाउंट, तो उसका कलर कम हो जाएगा। चेंज इन शेप ऑफ RBC, शेप की बात करें तो उसको क्या बोलते हैं, पॉइकिलोसाइटोसिस। डिसऑर्डर को क्या बोलेंगे, पॉइकिलोसाइटोसिस। जैसे कि हम लोग सिकल सेल एनीमिया में देख सकते हैं, उसमें सिकल शेप का हो जाता है, ये सिकल होता है ना सिकल, ये देखिए सिकल शेप का हो गया है, सिकल शेप ऑफ द RBCs। RBCs बाइकॉनकेव स्ट्रक्चर होता है ना, डिस शेप था, सिकल शेप का हो गया तो सिकल सेल एनीमिया बोला जाता है। और यूरेमिया क्या होता है, इंक्रीज इन ब्लड लेवल ऑफ यूरिया। यूरिया अगर ब्लड में बढ़ गया तो उसे क्या बोलते हैं, यूरेमिया। इट इज़ ऑल्सो ए टाइप ऑफ अनीमिया। इसके अंदर RBCs इररेगुलर शेप के हो जाते हैं, उसको क्या बोलते हैं, बर शेप RBC और सिकल शेप, दो टाइप के हो सकते हैं। दिस डिसऑर्डर इज ऑल कम्स अंडर पॉइकिलोसाइटोसिस। नेक्स्ट कम्स अ डिसऑर्डर रिलेटेड टू द नंबर ऑफ RBCs। टोटल नंबर कितना है हमारे बॉडी में, 5 to 5.5 million पर मिलीमीटर क्यूब ऑफ ब्लड है ना, पर मिलीमीटर क्यूब है ना, मिलीमीटर क्यूब याद रखिएगा यूनिट, ठीक है। अगर उसका डिफिशियंसी हो गया, अगर कम हो गया तो उसको क्या बोलेंगे, इरिथ्रोपेनिया। और अगर इसका एक्सेस हो गया, अगर ज़्यादा हो गया तो इसको पॉलीसाइथेमिया होगा। बताइए अगर एक्सेस हो गया तो क्या आपको क्या लगता है, अच्छा चीज़ है ख़राब चीज़ है ना, खराब चीज़ें। तो एक्सेस भी इट इज़ ऑल्सो बैड फॉर हेल्थ। बैड क्यों हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा अमाउंट ऑफ RBCs हो जाएगा तो ब्लड क्या हो जाएगा, विस्कस हो जाएगा है ना, गहरा हो जाएगा, तो ज़्यादा अच्छे से फ्लो नहीं कर पाएगा, तो देर विल बी डिक्रीज इन फ्लो, डिक्रीज इन ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन टू द टिश्यूज। तो इट कैन अकर एट हाई एल्टीट्यूड में पॉलीसाइथेमिया हो जाता है, क्योंकि उसमें ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है, बॉडी ट्राइज टू प्रोड्यूस मोर एंड मोर नंबर ऑफ RBCs। तो उसको कंडीशन को क्या बोलते हैं, पॉलीसाइथेमिया। याद रखिएगा डिक्रीज को क्या बोलते हैं, इराइथ्रोपेनिया, ज्यादा को क्या बोलते हैं, पॉलीसाइथेमिया। नेक्स्ट कम्स अबाउट एनीमिया। व्हाट इज एनीमिया, एनीमिया इज ए डिसऑर्डर विच रिजल्ट्स फ्रॉम लैक ऑफ RBCs और डिसफंक्शनल RBCs इन द बॉडी, या RBCs का कमी हो गया या फिर RBCs के फंक्शन में कुछ प्रॉब्लम आ गया, तो इसके कारण एक डिसऑर्डर होगा, उसको क्या बोलेंगे, एनीमिया। बेसिकली इट इज़ रिड्यूस्ड ऑक्सीजन फ्लो टू द बॉडी ऑर्गन्स। हमारे टिश्यूज को रिड्यूस ऑक्सीजन मिलेगा, क्योंकि अगर RBCs में कुछ खराबी आया तो हीमोग्लोबिन में खराबी आएगा, हीमोग्लोबिन में खराबी आया तो ऑक्सीजन में खराबी आएगा, तो इसके कारण देर इज़ रिड्यूस्ड ऑक्सीजन टू द फ्लो ऑफ द बॉडी टिश्यूज। फिर इसमें सिम्टम्स क्या आ सकते हैं, फटीग हो सकता है, वीकनेस हो सकता है, स्किन पैलर हो जाएगा है ना। स्किन पैलर का मतलब क्या समझे, जनरली RBCs के कारण रेडिश अपीयरेंस देता है, RBCs कम हो जाएंगे तो स्किन पैलर बोलेंगे उसे। शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाएगा, सांस कम, शॉर्टनेस हो जाएगा, और फिर लाइट हेडेडनेस हो जाएगा, फिर डिजीनेस, और फिर फास्ट हार्ट बीट। फास्ट हार्ट बीट क्यों हो जाएगा है ना, क्योंकि हार्ट विल ट्राई टू सेंड मोर ऑक्सीजन टू द टिश्यूज, उनको नहीं प्रॉपरली मिल रहा है, तो इट विल ट्राई टू पम्प मोर अमाउंट ऑफ ब्लड। ज़्यादा अमाउंट ऑफ ब्लड पम्प करेगा तो ज़्यादा इट विल ट्राई टू गिव मोर ऑक्सीजन टू द टिश्यूज, तो इसके कारण हार्ट ब्रेथ हो जाएगा, और जल्दी जल्दी सांस इसीलिए लेना पड़ेगा ताकि ज़्यादा ऑक्सीजन, इट विल ट्राई टू गिव मोर ऑक्सीजन, ठीक है, बट वो ऐसा कर नहीं पाएगा, तो इट विल लीड टू शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ।
ठीक है, थ्री मेन कॉजेस क्या है, ब्लड लॉस से हो सकता है, लैक ऑफ आरबीसी प्रोडक्शन और हाई रेट ऑफ आरबीसी डिस्ट्रक्शन। ब्लड लॉस या तो हो गया, या फिर आरबीसी जो बन रहे प्रोड्यूस हो रहे हैं वही कम हो गया, या फिर डिस्ट्रक्शन ज़्यादा होने लगा। तो बेसिकली क्या देखना है कि आरबीसी का अगर कुछ कमी हो गया, खराबी हो गया, तो उसको कारण अनीमिया हो जाएगा। थ्री टाइप्स ऑफ अनीमिया होते हैं, है ना। पहला क्या है, मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक अनीमिया। मैक्रोसाइटिक मतलब कि मैक्रोसाइट्स बन जाएंगे, लार्ज साइल, माइक्रो मतलब लार्ज, साइटिक मतलब साइट, तो मैक्रोसाइटिक और नॉर्मोक्रोमिक। क्रोमिक वर्ड कलर से है, और नॉर्मोक्रोमिक मतलब कि नॉर्मल कलर रहेगा, हीमोग्लोबिन नॉर्मल रहेगा, हीमोग्लोबिन नहीं कम होगा उसमें, तो कलर आरबीसी का नॉर्मल रहेगा। दिस इज अबाउट मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक अनीमिया। ये किसमें होता है, विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशियंसी। विटामिन बी ट्वेल्व डेफिशियंसी में क्या होगा, मैक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक अनीमिया। फिर दूसरा क्या है, माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक अनीमिया। इसमें क्या हो जाएगा, सेल का साइज कम हो जाएगा, माइक्रोसाइट, और फिर हाइपोक्रोमिक, हाइपो हो जाएगा यानी कि ब्लड में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाएगी, उसके कारण उसको क्या बोलेंगे, हाइपोक्रोमिक। तो ये क्या है, मैक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक अनीमिया किसमें हो जाएगा, आयरन डिफिशियंसी जब होगा तो उसको आयरन डिफिशियंसी अनीमिया बोलेंगे। तो दिस इज माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक अनीमिया। थर्ड टाइप क्या है, नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक अनीमिया, यानी कि इसमें सेल आरबीसी तो नॉर्मल का ही रहेगा और हीमोग्लोबिन भी नॉर्मल रहेगा, नॉर्मो कलर भी नॉर्मल रहेगा, तो दोनों नॉर्मल नॉर्मल रहेगा। तो मतलब कि जनरली ब्लड लॉस हो गया है ना, आरबीसी का अमाउंट घट गया, उसके अंदर हीमोग्लोबिन या उसके सेल का कुछ साइज और उसके कलर से कोई मतलब नहीं रहा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ब्लड का लॉस हो गया है ना, तो इसके कारण ये कंडीशन या डिसऑर्डर हो सकता है। हीमोलाइटिक एनीमिया क्या है, इट इज अ डिसऑर्डर इन विच रेड ब्लड सेल्स आर डिस्ट्रॉयड फास्टर देन दे कैन बी मेड। सो इसको क्या बोलते हैं, हीमोलाइटिक एनीमिया। इसमें प्रोडक्शन हो तो हो रहा है, बट डिस्ट्रक्शन ज़्यादा फास्टर रेट से हो रहा है, तो ऑटोमेटिकली आरबीसीज की संख्या कम हो जाएगी, तो इसको क्या बोलेंगे, हीमोलाइटिक एनीमिया। एट दिस अभी लेवल पे वी हैव टू स्टडी दिस मच अमाउंट ऑफ जानकारी अनीमिया के बारे काफ़ी है। इनका फर्दर डिटेल वेरियस टाइप्स एंड क्लासिफिकेशन आप लोग जब जाएंगे फिजियोलॉजी का लेक्चर्स करेंगे है ना क्लासेस, तो उसके अंदर और भी डिटेल में पढ़ाया जाता है। फिर एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट क्या है, इसको ESR बोलते हैं। क्या हो गया, सेडिमेंटेशन मतलब क्या हुआ, कोई चीज़ सेडिमेंट मतलब सेटल डाउन कर रहा है, तो जैसे कि ब्लड सैंपल आप लोग जब लेते हैं टेस्ट ट्यूब में, तो अगर वो सेटल डाउन अगर आरबीसीज कर जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, उस रेट को स्टडी किया जाता है, उसको क्या बोलते हैं, एरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट। तो इसके अंदर देखा जाता है कि जब आरबीसीज एक दूसरे के ऊपर स्टैक करने लगते हैं, जैसे सिक्का होता है ना, सिक्का एक के ऊपर एक के ऊपर एक जैसे रख दिए, उसी की तरह ऐसा होने लगता है ड्यू टू सरफेस टेंशन के कारण। ये देखिए यहाँ पे आरबीसी, एक आरबीसी हुआ, दो तीन, सब एक के ऊपर एक, ऐसे एक के ऊपर एक कॉइन की तरह इकट्ठे हो गए हैं। तो दिस स्टैक लाइक स्ट्रक्चर ऑफ आरबीसी इज कॉल्ड एज रूले फॉर्मेशन। इसको क्या बोलते हैं, रूले ना, स्पेलिंग है रूलेक्स, ठीक है, रूलेक्स स्पेलिंग याद रखिएगा। इसको क्या बोलते हैं, रूले फॉर्मेशन। तो इसके अंदर यही काउंट किया जाता है लैब में, डिस्टेंस इन मिलीमीटर काउंट किया जाता है, जस्ट हाउ मच आरबीसी फॉल्स इन वन आवर, इसी को सेडिमेंटेशन रेट बोलते हैं। एक घंटे में सेटल करने दे दिया ब्लड को, ब्लड टेस्ट ट्यूब के अंदर, तो एक घंटे में जितना अमाउंट ऑफ आरबीसी कितना सेटल डाउन हुआ, तो मिलीमीटर में उसको काउंट कर लिया जाता है। इसके वेरियस टाइप्स ऑफ मेथड होते हैं, वेस्टर ग्रीन, विंट्रो, तो आप हायर क्लासेस में पढ़िएगा। तो ESR का नॉर्मल वैल्यू जान लीजिए, इन मेल्स इट इज 0 to 10 millimeter आफ्टर 1 hour, यानी लेस देन 10 millimeter, इन फीमेल्स लेस देन 20 millimeter, एंड इन चिल्ड्रेन लेस देन 10 और लेस देन 13 millimeter आफ्टर 1 hour। तो दिस इज ऑल अबाउट ESR। अब चलिए लेट अस रिवाइज व्हाट वी हैव स्टडीड टुडे, एक क्विक रिवीजन हम लोग कर लेते हैं। टुडे वी स्टार्टेड विथ आरबीसीज। आरबीसीज क्या है,
है ना। इसको कॉर्पस सेल क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये टिपिकल सेल के फीचर्स इसके अंदर नहीं है, क्योंकि ये सारा चीज सेक्रीफाइस कर देता है, न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रियोल, गॉल्गी बॉडी, राइबोसोम, सब कुछ इन ऑर्डर टू अकोमोडेट हीमोग्लोबिन। तो हीमोग्लोबिन को कंटेन करने के लिए ये फंक्शन करता है, ये ऐसा काम करता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, काउंट कुछ डाटा जैसे कि काउंट हो गया क्या, 5 to 5.5 मिलियन पर मिलीमीटर क्यूब, साइज क्या हो गया, डायमीटर 7 माइक्रोमीटर, थिकनेस 2 माइक्रोमीटर, शेप इसका बाइकॉनकेव और डिस्क होता है, बट क्या, और कैमल और लामा में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, बाइकॉनवेक्स होता है और ओवल इन शेप। कलर क्या है, कलर ऑफ द आरबीसीज रेड कलर होता है ड्यू टू हीमोग्लोबिन पिगमेंट, और टोटल 280 मिलियन मॉलिक्यूल्स होते हैं हीमोग्लोबिन में। हीमोग्लोबिन इट हेल्प्स टू कैरी ऑक्सीजन, और ये एनएरोबिक रेस्पिरेशन फॉर्म करता यूज करता है, क्योंकि इसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया एब्सेंट होता है। इट इज़ हाईली फ्लेक्सिबल एंड इलास्टिक ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, डोनेंस मेम्ब्रेन जो फ्लेक्सिबल और स्ट्रांग होता है, और नेटवर्क लाइक एंडोस्केल्टन, स्पॉन्जी एंडोस्केल्टन, इसको क्या बोलते हैं, स्ट्रोमैटिन। फिर एंटीजेंस भी ब्लड ग्रुप्स जिसके कारण बना है, ए बी ओ आर एच, ये सब ब्लड ग्रुप ये प्रेजेंट होता है एंटीजेंस, दे आर ग्लाइकोप्रोटीन एंड ग्लाइकोलिपिड इन स्ट्रक्चर। इसके अलावा कार्बोनिक आयनहाइड्रेज एंजाइम भी प्रेजेंट होता है विच हेल्प्स इन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। फिर फैक्ट हमने देखा था, मस्क डियर के सबसे स्मॉलेस्ट आरबीसीज होते हैं, एम्फियोमा के सबसे लार्जेस्ट आरबीसीज होता है, बर्ड्स ऑफ द रिचेस्ट आरबीसीज। इरिथ्रोपोइसिस क्या है ना, इरिथ्रोपोइसिस मेनली याद रखना है, सबसे यंग में यॉर्क सैक से बनता है, एम्ब्रियो में फीटस से लीवर एंड स्प्लीन, एडल्ट्स में बोन मैरो से। इरिथ्रोपोइसिस के अंदर क्या होता है, पहले स्टेम सेल से प्रो इरिथ्रोब्लास्ट बनता है, फिर इरिथ्रोब्लास्ट, देन रेटिकुलोसाइट, फिर इट स्टार्ट्स लूजिंग ऑल द ऑर्गेनल्स एट अबाउट दिस स्टेज, एंड देन इट फर्दर फॉर्म्स इरिथ्रोसाइट, दैट इज द आरबीसीज। स्ट्रक्चर ऑफ हीमोग्लोबिन हमने पढ़ा है, क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर है, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन है, प्रोटीन के पार्ट तो ग्लोबिन को बोलते हैं जिसमें 2 अल्फा और 2 बीटा चेन है, और नॉन प्रोटीन पार्ट हीम को बोलते हैं, इसको हीम ग्रुप बोलते हैं, 4 हीम ग्रुप प्रेजेंट है, हर एक हीम ग्रुप के अंदर एक पॉर्फायरिन और एक हीम एक आयरन अटैच्ड है, ठीक है। और 1 मॉलिक्यूल ऑफ हीमोग्लोबिन इट कैरीज 4 मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन, आयरन पॉर्फायरिन जो कॉम्प्लेक्स है हीम ग्रुप दैट बाइंड्स टू ऑक्सीजन, इसीलिए एक हीमोग्लोबिन 4 मॉलिक्यूल्स ऑफ ऑक्सीजन कैरी करता है, और 100 ml ऑफ ब्लड के अंदर 20 ml ऑफ ऑक्सीजन कैरी होता है, ठीक है। ऑक्सीजन कंबाइन करता है हीमोग्लोबिन के साथ तो ऑक्सीहीमोग्लोबिन बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड कार्ब एमिनो हीमोग्लोबिन बनाता है। नॉर्मल हीमोग्लोबिन लेवल कितना है, 13 से 15 ग्राम पर 100 ml ऑफ ब्लड। डिस्ट्रक्शन ऑफ आरबीसी किस में होता है, स्प्लीन में, इसीलिए इसको ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी भी बोला जाता है। इसके अलावा स्प्लीन ब्लड को भी स्टोर करता है, हीम जो हीमोग्लोबिन है हीमोग्लोबिन पार्ट में यूज होता है, आयरन और ग्लोबिन रीसिंथेसाइज रीयूज हो जाते हैं, हीम कन्वर्ट हो जाता है बिलीरुबिन में, देन बिलीरुबिन, देन इट इज ट्रांसफर्ड टू इंटेस्टाइन वेयर इट कन्वर्ट्स इनटू स्टर्कोबिलिनोजेन, और फिर वहाँ से फीसेस बन में चला जाता है स्टर्कोबिलिन के फॉर्म में, और फिर यूर जो बिलीरुबिन जो बनाया है कॉन्जुगेटेड फॉर्म में, फिर ये यूरोबिलिनोजेन के में भी बन जाएगा, और इट विल कन्वर्ट इनटू यूरोबिलिन एंड यूरोक्रोम, जो कि यूरिन को येल्लो कलर प्रोवाइड करेगा, ठीक है। और समटाइम्स ये बीच वाला डायग्राम आपने नहीं देखा था, ये क्या है, समटाइम्स हीमोलाइसिस कैन अकर इन द ब्लड, अगर बीच रास्ते में ही अगर डेथ हो रहा है आरबीसीज का, देन इट इज ऑल्सो सेंड बैक टू द स्प्लीन फॉर फर्दर प्रोसेसिंग, और इट कैन ऑल्सो बी सेंड टू द माइक्रोफेजेस ऑफ लिवर। देन टॉकिंग अबाउट द डिसऑर्डर्स, इसमें साइज के बेसिस पे और शेप के बेसिस पे और नंबर के बेसिस पे, साइज के बेसिस पे क्या बोलते हैं एनाइसोसाइटोसिस, शेप को क्या बोलते हैं पॉलिक्यूरोसाइटोसिस, और अगर नंबर घट बार हो गया तो एरिथ्रोपेनिया और पॉलीसाइथेमिया। साइज के अंदर क्या है, बड़ा साइज हो गया तो मैक्रोसाइट, छोटा माइक्रोसाइट, पॉलिक्यूरोसाइटोसिस में शेप इरेगुलर हो गया तो सिकल शेप, यूरेनिया में इरेगुलर शेप हो गया तो बर शेप। डिफिशेंसी ऑफ आरबीसीज को एरिथ्रोपेनिया बोलते हैं, और एक्सेस को पॉलीसाइथेमिया, इट अकर्स एट
high altitude. What is anemia? Anemia is decreased oxygen flow to our body tissues. इसको anemia बोलते हैं. It may result due to blood loss, lack of RBC production of और high rate of RBC destruction. तीन टाइप के एनीमिया हमने देखा, माइक्रोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक, माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक और नॉर्मोसाइटिक नॉर्मोक्रोमिक. ठीक है, तीन एग्जांपल्स याद रखिएगा, विटामिन बी 12 डिफिशियंसी एनीमिया, आयरन डिफिशियंसी एनीमिया, हीमोलाइटिक एनीमिया अदर. ठीक है, देन वी टॉक्ड अबाउट ESR. ESR क्या है, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, इरिथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट. इसका मतलब क्या है कि इसमें कितना रेट से RBCs सेटल डाउन कर रहा है टेस्ट ट्यूब में. इसको कैलकुलेट किया जाता है इन मिलीमीटर आफ्टर वन आवर. एवरेज वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली अराउंड 10 मिलीमीटर आफ्टर वन आवर है. इट अकर्स ड्यू टू सरफेस टेंशन एंड फॉर्म्स रूले. प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रूले फॉर्मेशन. ओके, थैंक यू सो मच. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा, प्लीज़ कमेंट अबाउट द वीडियो. बट अगर अच्छा लगा है तो कमेंट करिए. इफ एनी इम्प्रूवमेंट्स कैन बी डन देन ऑल्सो प्लीज कमेंट एंड प्लीज शेयर विथ योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल.